बहुत समय पहले बादलों के बीच एक चमकती और शांत जगह थी फेरी लैंड। वहाँ हर जगह रोशनी, हंसी और जादू बिखरा रहता था। परियां फूलों पर नाचती थीं, तितलियों के साथ खेलती थीं और पूरे इलाके को खुशियों से भर देती थीं। फेरी लैंड के बीचों बीच एक सुनहरा महल था जहाँ रानी लियाना रहती थीं, दयालु और समझदार। एक दिन 2 रंग बिराले मोर महल के दरवाजे पर आए। उनके नाम थे रूलो और जीनो। उनके पंख नीले, हरे और सुनहरे रंगों में चमकते थे। परियां उनकी सुंदरता देखकर चकित रह गईं। जब वे नाचते तो ऐसा लगता जैसे आसमान खुद रंगों में घूम रहा हो। रानी लियाना ने मुस्कुराते हुए उनका नृत्य देखा और कहा, इतनी खूबसूरती सबके साथ बांटनी चाहिए, इन्हें फेरी लैंड में रहने दो। परियों ने तालियां बजाईं और खुशियां मनाईं। रूलो और जीनो को परी झील के पास एक सुंदर बगीचा मिल गया। लेकिन धीरे धीरे सब कुछ बदलने लगा। रूलो और जीनो सिर्फ कलाकार नहीं थे, उन्हें परियों के जादू से जलन होने लगी। रूलो ने फुसफुसाया, ये हमें बस एक पक्षी समझते हैं, हमें यहाँ का राजा बनना चाहिए। हाँ, जीनो ने कहा, अगर हम मैजिक क्रिस्टल चुरा लें तो परियां अपनी ताकत खो देंगी। एक रात जब सारी परियां सो रही थीं, दोनों चुपचाप महल में घुस गए। वे उस चमकते हुए जादुई क्रिस्टल तक पहुंच गए जो एक झरने के पीछे छुपा हुआ था। जैसे ही रूलो ने उसे छूना चाहा, एक नरम सी आवाज आई, रुको। वो थी लिली, रोशनी की परी, जो ऊपर से देख रही थी। उसने कहा, ये क्रिस्टल लालच के लिए नहीं है, ये पूरे फेरी लैंड की रक्षा करता है। रूलो हंस पड़ा, तो फिर ये जगह हमारी होनी चाहिए। अचानक क्रिस्टल से तेज रोशनी निकली और आसमान में फैल गई। रानी लियाना अपने जादुई छड़ी के साथ प्रकट हुई। उन्होंने दुख से कहा, तुम्हें यहाँ दोस्त बनाकर बुलाया गया था, लेकिन तुम्हारे दिल में तो सिर्फ लालच है। फिर उन्होंने धीरे से अपनी छड़ी हिलाई और रूलो और झीनो के चमकीले पंख अब सादे और भूरे हो गए। तुम यहाँ रह सकते हो, रानी बोली, पर अब तुम कभी जादू के साथ नाच नहीं सकोगे। रूलो और जीनो ने अपने फीके पंखों को देखा और शर्म से सिर झुका लिया। हमें माफ़ कर दो, उन्होंने कहा। रानी ने सिर हिलाया। याद रखो, सच्ची सुंदरता दयालु दिल से आती है। फेरी लैंड में फिर से शांति लौट आई। परियां फिर से नाचने लगीं। रूलो और जीनो वहीं रहे, अब शांत और सोच में डूबे आसमान को देखते हुए, उस रोशनी को कभी न भूलते हुए जो उन्होंने खो दी थी।